नमस्कार जी। आज हम मिलते हैं जो हमारे पास आए हैं धर्मेंद्र जी और पवित्रा अहलावत जी, और इनसे जानेंगे कि ये आयुर्वेद में आके इनको कैसा लगा और इनको क्या-क्या प्रॉब्लम थी, और अभी अब ये कितना ठीक महसूस कर रहे हैं। पवित्रा जी, आप बताइए आपको क्या-क्या प्रॉब्लम थी और अभी आप कैसा महसूस कर रही हैं? मुझे छिक्के आती थी, नाक से पानी आता था 3 साल से। मैंने सभी दवाइयाँ ली, एलोपैथी, होम्योपैथी दोनों ली, लेकिन कोई आराम नहीं मिला मुझे। और यहाँ जब ली है आपकी दवाइयाँ तो उससे मेरे को काफ़ी आराम मिला। तो पवित्रा जी काफ़ी अपने आप को ठीक महसूस कर रही हैं हाँ और जी। काफ़ी आराम है इनको। ऐसे ही इनके हस्बैंड हैं धर्मेंद्र अहलावत जी, उनसे भी जानते हैं उनको भी काफ़ी प्रॉब्लम थी, वो कैसा महसूस कर रहे हैं। सर मुझे बहुत दिनों से ना खांसी दस्तक टाइप रहती थी और बुखार रहता था शरीर बदल। अब मैंने पहले से काफी दस्तक तो मेरी खत्म है एक किस्म से, जो खांसी थी बाकी उसमें भी इम्प्रूवमेंट। नहीं तो जैसे ही मौसम चेंज होता था टेम्परेचर हो जाता था मुझे, तो बहुत ज्यादा मेरे को रिलीफ है। हर साल आपको टाइफाइड हर साल टाइफाइड हो जाता था। हाँ, अब तो की आपकी बार जो दवाई से मैं बिल्कुल मतलब अब अभी की बार मेरे को बुखार भी नहीं हुआ, टाइफाइड भी नहीं हुआ। हाँ। और आशा करते हैं आप लोग भी आयुर्वेद से जुड़े और ऐसे ही अपने स्वास्थ्य का लाभ उठाएं। धन्यवाद। जय आयुर्वेदा, जय हिंद।